एक किसान था जिसका पास एक मुर्गी थी जो कि रोज 10 अंडे देती थी। किसान उन अंडे को रोज शहर माई जाके ऑमलेट बना के बेच देता था। अब मुर्गी और किसान अमीर हो जाता है और किसान पैसों की गद्दी लेता है और 50 मुर्गियां लेकर आता है और सबके अंडे बेच देता है और ज्यादा रिच हो जाता है। लेकिन फिर भी किसान और मुर्गी रोने लेट जाती क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।